हेलो दोस्तों, मैं सी रोंगमाई, आप देख रहे हैं बिहार सॉन्ग। दोस्तों, आज की वीडियो में अपना पिछला वीडियो में जो है डाला था, अपना जो एक वीडियो क्लिप डाला था उसके ऊपर मैं लिखा था कि ये हमिंग साउंड मेरा बेस गिटार से आ रहा है। ठीक है, तो उसके ऊपर क्या आज थोड़ा डिस्कस करेंगे। वैसे तो वीडियो क्या लंबा नहीं करूँगा, शॉर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि अभी मुझे बॉल भी खेलना है। तो बॉल खेलने आए तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर थोड़ा वीडियो क्या है शूट कर लूँ, क्योंकि कई दिन हो गया है अपना इस टीला पे आए हुए। ठीक है, ये ओपन एरिया है और यहाँ पे क्या बच्चे लोग खेल रहे हैं और ये जो कुछ बंदे दौड़ भी रहा है क्योंकि पुलिस का भर्ती है अभी एक आध महीने के अंदर। ठीक है, इसकी चलिए यहाँ पे रन कर रहा है। चलो, ये हो गया अपना इसके बाद। और अभी हम आते हैं अपने वीडियो के ऊपर। दोस्तों, ये क्या है जो हमिंग साउंड जो कर रहे थे उसमें क्या है, मैंने क्या है इलेक्ट्रिक से यूज़ नहीं किया था, वो जनरेटर से यूज़ किया था। ठीक है, तो उसी चलते क्या है हमिंग आ रहा था। हमिंग आने का रीज़न ये था कि पहली बात तो मेरा जनरेटर जो है कमज़ोर थे। जिस हिसाब से मैं लेके जा रहा था वो तो क्या है उसके लिए सही था, लेकिन क्या मेरा वायर ज़्यादा ही लंबा था और लंबा के साथ साथ उसका भी कम था और ऊपर से कॉपर नहीं था, अपना वो एल्यूमिनियम वाला था। ठीक है, वायर का साइज़ था अपना, वो साइज़ है 2 का वायर का साइज़ था, वो एक का। ठीक है, तो उसके चलते ऊपर से लंबे थे 75 तो क्या मेरा एम्पली को जो जितना मैं पावर खोलता हूँ ना, तो उसमें वहाँ 2 में सेट करके रखा था, 240 में सेट के रखा था। जब हम वॉल्यूम साउंड बजाते हैं तो उसमें क्या है 120 सॉरी 210 टू 190 पे क्या वैसे डाउन हो रहा था। कारण ये था कि अपना क्या नाम बोलते हैं उसका वायर की वजह से हो रहा था। ठीक है, तो वायर में कुछ मेरा प्रॉब्लम था। ठीक है, तो और वो वही जनरेटर है जो मैं कंपटीशन में ले जाता था, तो उसमें 4-5 मीटर होने से क्या है उतना कोई दिक्कत नहीं पड़ता। मैं 4 टॉप और उसके बाद 2 मीटर बजाता हूँ उसके ऊपर, लेकिन कोई दिक्कत नहीं आता। लेकिन ये क्या है वो तार लंबा होने चलते उतना एम्पियर नहीं मिल पा रहा। ठीक है, तो आप लोगों को पता ही है जितना भी गिटार उसमें आवाज़ कर रहा था। ठीक है, तो वो जितना भी इलेक्ट्रिक गिटार थे वो आवाज़ कर रहा था। आप लोगों को पता ही है इलेक्ट्रिक गिटार कौन अपने देश तो बनाते तो है ही नहीं है, बनाते होंगे, लेकिन क्या जितना भी वो थे वो विदेशी का था। ठीक है, हमें उतना तो पता नहीं कि अपना देश में क्या इलेक्ट्रिक गिटार बनाते कि नहीं बनाते, उतना तो मुझे नहीं पता। लेकिन वो जो जितना भी यूज़ करे थे वो विदेशी थे। तो आप लोगों को पता है विदेशी में कितना हर्ट्ज़ पे इलेक्ट्रिक यूज़ करते हैं, वो क्या 60 हर्ट्ज़ में यूज़ करते हैं। ठीक है, तो उसी चलते क्या है जब मेरा एम्पली को ही खुद उतना अच्छा खासा एम्पियर नहीं मिल पा रहा था, तो उसमें कहाँ से मिलेगा, उसके चलते भी क्या है आवाज़ कर रहा था। तो मेरा बोलने वाला भी यही है कि आप लोग भी कोशिश करना कि जब जनरेटर ये उतना अच्छा खासा पावर वाला नहीं है तो क्या है थोड़ा मोटा वायर यूज़ करने की कोशिश करना। ठीक है, ऊपर से कॉपर यूज़ करना, क्योंकि मैंने कॉपर नहीं था, मेरा एल्यूमिनियम था, उसी चलते वो हमिंग साउंड आ रहा था। ठीक है, तो यदि जनरेटर यूज़ करने के बावजूद भी अच्छा खासा जनरेटर हो और फिर हमिंग साउंड आ रहा है, आपका तार मोटा है, फिर कॉपर का वायर भी है वो ज़्यादा लंबा चौड़ा भी नहीं है, तभी हमिंग साउंड आ रहा था। दोस्तों, आप लोगों को एक उपाय बता दूं, क्योंकि यह उसमें मुझे पता चला है। आपको जनरेटर को क्या करना है, जनरेटर को क्या अच्छा खासा अर्थिंग दे देना है और जिस जहाँ पे जो आपका हमिंग साउंड आ रहा है वहीं पे भी क्या है आपको अर्थिंग दे देना है। ठीक है, उससे क्या होता है कि 100% तो नहीं बोलूँगा, लेकिन 80% क्या है थोड़ा बहुत हमिंग साउंड क्या है मतलब वो ना के बराबर हो जाता है। ठीक है, तो जो मेरा जो तजुर्बा है, जो मुझे जो पता चला वही चीज़ मैं बता रहा हूँ, मैं सट्टा नहीं मारूंगा आप लोगों के सामने। और उसमें तो मैंने ट्राई भी किया था वो सिस्टम, लेकिन क्या उतना अच्छा वो नहीं किया। आप लोगों को पता है कि ओआर लंबा था, जनरेटर कमज़ोर थे, उतना एम्पीयर नहीं दे पा रहा था, उसके ऊपर से वो विदेशी था। ठीक है, तो उसमें मुझे एक अच्छा खासा नॉलेज मिला मुझे उस बुकिंग के दौरान। जो है बेस गिटार जो था, बेस गिटार नहीं था वो, जो अपने लीड गिटार जो थे उसमें क्या है मैं जितना वॉल्यूम बढ़ाऊँ तो क्या है अपना कुछ इक्विपमेंट के ऊपर जैसे कि ड्रम हो गया, सिंगर का माइक हो गया, उससे क्या विशल मारना चाहिए था, लेकिन उससे विशल नहीं मारा। लेकिन उसमें से क्या नाम बोलते इलेक्ट्रिक गिटार से विशल मारा था बार बार। विशल मारने वाला वो नहीं कि फीडबैक के से नहीं था, सेम विशल की तरह क्या है उठाते ही ची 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 कर रहा था जोर से। ठीक है, विशल जैसे बज रहा था। ठीक है, तो उसमें तो मुझे वो चीज़ मुझे पहली बार मिला और मुझे दिमाग काम नहीं किया ये कैसे आ रहा है, कहाँ से आ रहा है। ठीक है, तो लास्ट में मैंने वैसा वैसा दाएं बाएं सोचा कि उसमें अपना मेन लाइन जो है, मेन लाइन होने से कोई दिक्कत नहीं होता, वो सिटी नहीं आना था, लेकिन मेन लाइन ना होने के चलते मुझे इतना दिक्कत हुआ उसमें। फिर मैंने दिमाग लगाया कि क्यों ना ये जो उसको अच्छा खासा बैलेंस फ्रिक्वेंसी आउट होने के लिए मैंने एक जुगाड़ लगाया। एक आहूजा के एम्पली लिया, उसका वाट था 120 वाट था। ठीक है, तो उनका आउटपुट जो है उस गिटार का आउटपुट जो है मैंने आक्स इन पे कर दिया
उसके बाद जो है उनका जो मेरा मेरा मिक्सर तक आने के लिए वहाँ से लाइन आउट नहीं होता, लाइन आउट से लेके मिक्सर पे जब इन किया तब क्या है प्रॉपर अच्छा तो नहीं हुआ, लेकिन उसमें 40% तक की आवाज़ थोड़ा हो गया था, ठीक है। नहीं वो देने से पहले मेरा मिक्सचर में इतना फटा हुआ आवाज़ आ रहे थे, मतलब उसका आवाज़ तो क्या फट ही रहा था, लेकिन उसके साथ साथ बाकी आवाज़ को भी क्या वो फाड़ रहा था वो मतलब उस गिटार से, ठीक है। तो दोस्तों उस बुकिंग में मुझे आ, ऐसा एक्सपीरियंस मुझे मिला कि उस बुकिंग में मुझे बहुत कुछ सीखने को मौका मिला, ठीक है। वो पहली बार था जो मेरा बुकिंग के दौरान जो इतना अच्छा खासा मुझे दिक्कत भी किया और नॉलेज भी दिया, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों मुझे क्या है उतना तो और बोलने के लिए और टॉपिक तो है ही नहीं है, तो ठीक है। तो वीडियो हम यहाँ पे समाप्त करते हैं, और वीडियो में क्या लास्ट तक मेरे साथ देखे बने रहने के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज ओपन एरिया में शूट करेंगे, घर से कहीं दूर जाने वाला है आज शूट करने के लिए। दोस्तों ये मेरा घर है, दूर से ऐसा दिखता है मेरा घर, ठीक है। और मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, जूम होने से ऐसा दिखता है, ये है मेरा घर। अभी इसको अपडेट करने में मुझे बहुत दिक्कत आ रहा है, काफ़ी पैसा गया दोस्तों इस घर को बनाने में, लेकिन अभी तक कुछ देखने लायक चीज़ अभी तक हुआ नहीं है, ठीक है। ये तालाब मेरा भाई का है, और हम अभी आगे बढ़ते हैं। ये गांव का रास्ता है, यहाँ से क्या है गांव जाते हैं, और हम जाएंगे हाइट की तरफ, मतलब टीले पे, ठीक है। अब हम जाने वाले हैं टीला की तरफ। दोस्तों वीडियो को थोड़ा पॉज कर रहा हूँ मैं, टीला पहुँचने के बाद मैं आप लोगों को दिखा दूँगा, ठीक है। ये टीला जाने का रास्ता है। अब ये टीले से उत्तर की तरफ है दोस्तों ये, ठीक है। ये जो टीला जो है हाइट जो है यहाँ से उत्तर की तरफ है, और यहाँ पे चाय बागान वगैरह है, ये चाय बागान है, ठीक है। एक दिन मौका मिले तो आप लोगों को दिखा दूँगा फ़ोटो खींच के। ये चाय बागान है, और ये गाय वगैरह चरा रखा है, उधर भी गाय वगैरह चरा रखा है, यहाँ पे जो ये दिख रहा है गाय वगैरह, ठीक है। ये गाय है, यहाँ पे मछली पालने के लिए बांध बून बना रखे हैं, ठीक है। आप लोग अभी देख रहे होंगे, मोबाइल है, मोबाइल से शूट कर रहा हूँ दोस्तों, इतना क्लियर नहीं दिख रहा मुझे अभी, ठीक है। डिस्प्ले में ब्राइटनेस कभी दे रखा है फिर भी नहीं दिख रहा। ये है, मैं प्रॉपर दिखाता हूँ अभी आपको। ये है हमारा यहाँ का दोस्तों। यहाँ पे क्या है अभी तो थोड़ा सूख गया है, अपना सर्दी का मौसम आ गया ना, तो सर्दी का मौसम तो आप लोग पता ही है, पानी बारिश कम होते हैं, तो उसी चलते क्या है अभी थोड़ा सूख जा गया। जब बारिश के टाइम पे ये क्या चारों तरफ हरियाली देखता है, ठीक है। तो उसमें बहुत सी लोग हैं जो अपना कार वगैरह लेके घूमने के लिए आते हैं यहाँ पे, कोई घूमता है, फोटो वोटो खिंचाता है, पिकनिक वगैरह करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा मेरे घर से ज़्यादा नहीं है, मुश्किल से 1 किलोमीटर दूरी पे है ये है, देखो नज़ारे इस देर का। अभी थोड़ा कम हरियाली है, ठीक है। चलो अभी चलते हैं, अभी अपना वीडियो को ऊपर बात करते हैं।